तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो नहायत रहम फरमाने वाला है रहमान है और रहीम है वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में इस वक्त जिन मुश्किल का शिकार हम हैं उसको समझने के लिए सिर्फ एक छोटी सी मिसाल समझ लीजिए कि चाहे हम कोई फल का दरख्त लगाएँ जिसमें मुस्तकबिल में फल आने हों आम है अमरूद है कोई भी फल दर्द दरख्त समझ लीजिए या कीकर लगाएं बब्र लगाएं जिनमें जवान होकर कांटे ही लगने हैं इन सबको फल देने में भी और कांटे देने में भी टाइम लगता है एक दिन में तो ना कोई पौधा फल देगा और ना कोई कांटे देगा वतन अजीज़ में आज जिन कांटों की चुभन पूरी कौम महसूस कर रही है ये हमारे अपने हाथों के लगाए हुए हैं ये कांटों के दरख्त हमने खुद बोए थे किसी ने कहा है कि अज मकाफ अमल गाफिल मशो गंदम अज गंदम बरू यौ जो ऐना नादान के रद्द अमल से कभी भी गाफिल मत होना ऐसा हो ऐसा नहीं होगा कि तू गंदुम लगाए और गंदुम ना निकले और जो बोए और जो ना निकले मकाफात अमल है ये अल्लाह का क़ानून का है इसमें जो हम बोएंगे वही काटेंगे आज जिन कांटों की फसल तैयार है जिनकी चुभन से पूरी कौम बदहाल है ये उस कौम के अपने हाथों के लगाए हुए हैं अच्छा या बुरा इस कौम ने सब कुछ छोड़कर हम अभी वो बात नहीं कर रहे हैं दीन की बात नहीं कर रहे हैं अब हम दुनियावी एक सिस्टम की बात कर रहे हैं कि मुसलमान होते हुए भी हमने एक सिस्टम पसंद किया जिसका नाम जमहूरियत था कि इस जमहूरीत में बड़ा अमन है बड़ा सकून है उस निज़ाम में भी बहुत अच्छे अच्छे लोग सामने आए हर दो चार साल के बाद इस कौम को मौक़ा मिलता था निज़ाम जैसा भी था अच्छे लोग भी खड़े होते थे और वो लोग भी खड़े होते थे जिनकी फौज अब तैयार है जिनके हम अब दुहाइएँ दे रहे हैं कि वो हम पर जुल्म कर रहे हैं वो हमारे घरों में घुस जाते हैं वो हमारी सुनते नहीं हैं वो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो इसम्बली के मेंबर हैं मेरे भाइयों ये फ़सल आपने खुद बोई है ये आपके हाथों से दिए हुए आए हैं निज़ाम कैसा भी था उसमें यह था कि वोट दो तो तुम्हारे नुमाइंदे आएंगे इनको आप लोग ही वोट दे रहे हो ये पौधे कांटों के आपने ही लगाए थे नेकों को भी ला सकते थे वो कम से कम इस तरह नहीं करते वो जिस तरह ये कर रहे हैं हमारे हाल तो ये कि जो जिसने जो जिम्मेदार था उसी ही को हमने कहा उसी को आगे बढ़ाया हमने बहुत अरसे पहले सिंध में मैं सफ़र कर रहा था गाड़ी का ड्राइवर हुक्मरानों को गाली दे रहा है बुरी तरह लानत मलामत कर रहा है मेरे साथ जो मेरे अजीज़ बैठे थे मुझे कहने लगे मामू जरा इनसे पूछो कि जब ये वोट आए वोट किसको देंगे ये मैंने पूछा साह वोट किसको देंगे अगर हुआ बोले साहब वोट तो इन्हीं को देंगे अल्लाह वक्त पर कि वोट उन्हीं को देना है कि जिन्होंने जिनके हाथों हम जलील हुए हैं तो भाई फिर वो सिंधी में कहते हैं कि फंसण का बो फुद केड़ो अब जब फंस चुके हो तो फुदकना कैसा भाई अब तो भुगतो किसी ने क्या खूब कहा है कि सारा इंसाफ कयामत पे ही मौकूफ नहीं ज़िंदगी खुद भी गुनाहों की सजा देती है इस ज़िंदगी में ये गलत फ़ैसले हमने किए थे इन गलत लोगों को इसम्बलियों में हम लाए हालांकि अच्छे अच्छे लोग भी मौजूद थे हमने रिजेक्ट किया उनको यही हाल होगा मेरे भाइयों मेरे और अज... मेरे अजीज़ों शाह साहब ने कहा है कि रब रुसे मत खसे हने को ना हथियार डे ओहे पार जहमें जो खूजिए जो शाह शाह शाह, साहब रहमतुल्ला ने कहा है कि अल्लाह ताला जब नाराज होता तो डंड नहीं मारता किसी को ऐसी ऐसी बातें करने लगते हैं लोग जो जी का वबाल बन जाती हैं जी का आजार बन जाती हैं ये वो बातें हैं जो हमने इख्तियार की और अब हम भुगत रहे हैं ये तो भुगत लिया हमने आइंदा भी अगर आप ये चाह रहे हो कि आपकी नस्लें भी ये भुगतें तब भी फिर दोबारा आईनी को लेकर आजाना आप और अगर आप चाहते हो कि ये मुसीबत या अजाब हम नहीं भुगत लिया हमारी औलाद को नहीं भुगतना चाहिए तो मेरे भाइयों और अजीजों उसका एक ही हक है ये चेहरे कितनी मरतबा तकसीम कर लें आप इनका तो हिसाब वही होगा इस अमल का रद्द अमल वही होगा एक ही जाए पना है वो मेरे अल्लाह की किताब और उसका हुक्म है जब तक इस पर अमल नहीं करोगे कोई रास्ता नहीं है आपके लिए रहमतें बरसने का कोई रास्ता नहीं है यह रास्ता आपने खुद इख्तियार किया है ये कांटे आपने खुद बोए हैं खुद ही इन्हें अपने पैरों में चुपाओगे यह अगर साफ करने हैं तो एक रास्ता है सीधी शाहरा है फा हाजा शरात मुस्तकीम अल्लाह ने कहा मेरी इबादत करो यही सिराते मुस्तकीम है यही साफ़ सुथरा रास्ता है यही मोहब्बत अखुवत और इनाम का रास्ता है यही वो रास्ता है जिस जिस पर चलोगे आप तो फूलों की सेज होगा आपके लिए दूसरे वो रास्ते जो लोगों ने बनाए हुए हैं लोगों का बनाया हुआ निज़ाम है उस पर अगर चलोगे आप चल रहे हो पहले भी उसका निज़ाम उसका जो है नतीजा ये हुआ जो आज भुगत रहे हो आइंदा भी अगर करोगे तो उसका उसका नतीजा वो ही होगा ज़िंदगी ख़ुद भी गुनाहों की सजा देती है ये हमने बोए हैं और हम काट रहे हैं बेहतर है हमारा आज तो गुज़र चुका आज हम भुगत रहे हैं आने वाली नस्लों के लिए अल्लाह के नाम अल्लाह के नाम के बीच बोइए आप कुरान सुन्नत के बीच बोइए आप इंशाल्लाह वो फलदार पौधे निकलेंगे और उसमें सुकून भी होगा रात भी होगी दिलों का सुकून भी होगा और वो सिर्फ़ एक ही तरह एक ही तरह होगा अला बेजिकनूब बेशक अल्लाह के जिक्र में अल्लाह के अहकाम में ज़िंदगी है मेरा रब मुझे और आपको अपने अहकाम पर अमल करने की तोफ़ी क़ा फरमाए नाख व आखिर अनिली रहमद रबी